हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल BS ऑनलाइन मेडिसिन में, जहां आपको मिलती है दवाइयों के बारे में सही और संपूर्ण जानकारी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टूरेक्स सिरप के बारे में, जो कि भयंकर से भयंकर खांसी को ठीक करने के लिए बहुत अच्छी दवा है। सो फ्रेंड्स, टूरेक्स सिरप के बारे में संपूर्ण जानकारी लेने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। दोस्तों, टूरेक्स सिरप को मैन्युफैक्चर कर रही है टॉर्क कंपनी, जो कि अच्छी कंपनी है। अगर कॉम्पोजिशन की बात करें तो डाइफेनाहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 12.5 mg, टर्पिन हाइड्रेट 7.5 mg, अमोनियम क्लोराइड 125 mg और सोडियम साइट्रेट 55 mg की मात्रा में इस सिरप के अंदर डाले होते हैं। अगर प्राइस की बात करें तो इसके 100 ml की पैकिंग की कीमत है 108 रुपीज और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगी। आगे बात करेंगे इसके यूजर्स के बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हो या अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को जरूर दबाएं और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, टूरेक्स सिरप का इस्तेमाल खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है, फिर चाहे वो बलगम वाली खांसी हो या सूखी खांसी हो। कितनी भी भयंकर खांसी आती हो, यह सिरप लेने से बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा गले में खराश या दर्द, जुकाम, छाती पे बलगम का जम जाना जैसी कंडीशन में भी इस सिरप का प्रयोग किया जा सकता है। अगर डोज की बात करें तो दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम को 2-2 चम्मच अडल्ट व्यक्ति ले सकता है, चाहे वो मर्द हो या औरत। प्रेगनेंसी में इस सिरप का इस्तेमाल आप अपने डॉक्टर के कंसल्ट करने के बाद ही करें। अगर आपको टूरेक्स सिरप का अधिक बेहतर रिजल्ट चाहिए तो आप इसे गुनगुने पानी के साथ लें। ठंडे पानी के साथ भी ले सकते हो, बट गुनगुने पानी के साथ लेने से बहुत अधिक फायदा होता है। अगर साइड इफेक्ट की बात करें तो वैसे तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देखा गया, बट फिर भी अगर आपको कोई साइड इफेक्ट दिखे तो तुरंत इसका प्रयोग बंद कर दें और अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। यदि आपके मन में इस दवा से रिलेटेड कोई भी सवाल या शंका हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। धन्यवाद दोस्तों।